एक घने पेड़ पर एक सुंदर तोता रहता था। उसके दो छोटे छोटे बच्चे थे जो देखने में बिल्कुल एक जैसे लगते थे। एक दिन जब मम्मा तोता खाना लेने गई, एक शिकारी धीरे से उस पेड़ पर चढ़ा और घोंसले से उसने दोनों बच्चों को उठा लिया। और जब उनको झोले में डाल रहा था, एक तोता तो उड़ गया, पर दूसरे को उसने झोले में डाल लिया और अपने घर ले गया। वहां से एक साधु महात्मा जा रहे थे। उन्होंने बड़े प्यार से उसे उठाया और अपने आश्रम ले। इस तरह दोनों तोते बड़े हो गए, एक तोता शिकारी के साथ और दूसरा साधु महात्मा के साथ आश्रम में पलने लगा। बहुत दिन बीत गए बच्चों। एक दिन एक राजा उस जंगल से गुजर रहा था। उसे एक आवाज सुनाई दी, मालिक, मालिक, आप तीर कमान उठाकर इस आदमी को तुरंत मार डालो। राजा ने अपनी गर्दन घुमाई और देखा, अरे यह तो तोता था। ये कैसी अजीब चिड़िया है, राजा ने सोचा और आगे बढ़ गया। साधु महात्मा की कुटिया में पहुंचकर वह पानी पीने अंदर गया। राजा ने अब दूसरे तोते के पिंजरे की ओर देखा। ये भी ऐसा ही तोता होगा जिससे मैं अभी मिलकर आ रहा हूँ। स्वागत है, स्वागत है, हे महान राजा, तुम्हारा इस घर में स्वागत है। सुनकर राजा आश्चर्य में पड़ गया। सोचने लगा, देखने में तो शिकारी का तोता भी बिल्कुल ऐसा ही दिखता था, परंतु स्वभाव में कितना अंतर है। राजा पिंजरे के पास गया और बोला, मैंने जंगल में एक तुम जैसा तोता देखा था, जो देखने में तो तुम्हारे ही जैसा था, पर स्वभाव में बड़ा कठोर था। क्या वह शिकारी के घर में रहता था? तोते ने पूछा। हाँ हाँ, वही था वो तोता। राजा ने तुरंत उत्तर दिया। तोते की आंखों में दुख के आंसू बह निकले और उसने राजा को बताया, वही तो मेरा बेचारा भाई है। हम दोनों एक ही घोंसले में रहते थे। एक दिन जब मेरी माँ दाना चुगने गई हुई थी, एक शिकारी ने हम दोनों भाइयों को अपने जाल में फंसा लिया। मैं तो बचकर निकल गया और मेरा भाई उसी शिकारी के पंजे में फंस गया। मेरा बेचारा भाई शिकारी के साथ रहकर उसके जैसा ही क्रूर बन गया, पर मेरे मालिक बहुत अच्छे हैं, साधु प्रवृत्ति के हैं, इसलिए मैं ऐसा हूँ। अच्छी संगति का अच्छा प्रभाव और बुरी संगति का बुरा। एक बगीचे में एक सुंदर सी कोयल रहती थी, जिसका नाम था बर्डी। वो एक पेड़ पर अपने घोंसले में रहती थी। बगीचे में एक काली बिल्ली रहती थी, जिसका नाम नटी था। उसकी हमेशा से बर्डी के घोंसले पर नजर बनी रहती थी। नटी बर्डी के बच्चों को खाना चाहती थी, लेकिन बर्डी बहुत ही सतर्क और सावधान रहती थी। एक दिन, सुनो बर्डी, मैंने उस पेड़ पर एक जगह देखी है जो बस थोड़ी ही दूर है। वहाँ तुम्हें अपने बच्चों के लिए बहुत स्वादिष्ट कीड़े मिलेंगे। तुम जाकर वहाँ से कुछ लेकर क्यों नहीं आती? वाह, स्वादिष्ट कीड़े! माँ, प्लीज हमारे लिए वो लेकर आओ ना, प्लीज प्लीज प्लीज। मुझे जाना चाहिए। ठीक है बच्चों, मैं जल्द ही आऊंगी। अपना ख्याल रखना। पर नटी बहुत ही चालाक थी। उसने बर्डी को भेजने की बात की और झाड़ियों में छुपकर उसके जाने का इंतजार करती रही। हाँ, आखिरकार मैं उन प्यार भरे चूजों को खा सकूंगी। हा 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 हा। नटी पेड़ की डाल पर चढ़ने लगी और जैसे ही वो पहुंचने वाली थी, चूहियों की जोर की आवाज सुनाई दी। क्या तुमने सुना? मैंने किसी के आने की आवाज सुनी। जल्दी माँ को बुलाते हैं। माँ, माँ। नटी डर जाती है और पेड़ से उतर जाती है। अरे नहीं, अच्छा खासा भोजन हाथ से निकल गया। अब वो बच्चे थोड़े बड़े हो गए हैं। वो घोंसले के आसपास ही उड़ते हैं। बर्डी पास की एक डाल पर बैठकर उन पर नजर रखती है। जब नटी पेड़ के नीचे बैठती है, तो वो बच्चे पेड़ से दाने तोड़कर नटी के सर पर गिराते हैं। बर्डी
नटी फैसला करती है कि अब घोंसला किसी ऊंचे पेड़ पर बनाया जाए, क्योंकि अब बच्चे भी उड़ने लगे हैं। तीनों मिलकर अब एक और ऊंचे पेड़ पर अपना नया घोंसला बनाते हैं। आखिरी दिन पर बर्डी पेड़ की ऊंचाई पर बैठी थी और बच्चे पुराने घोंसले में खेल रहे थे। नटी ने ऊपर देखा और पेड़ पर चढ़ने लगी। बच्चों ने फिर से किसी के चढ़ने की आवाज सुनी। वो चौकन्ने हो गए और घोंसले से उड़कर पेड़ की ऊंचाई पर चले गए जहां बर्डी बैठी थी। नटी डर जाती है क्योंकि उसने नहीं सोचा था कि बच्चे बड़े होकर इतना ऊंचा उड़ने लगेंगे। नटी का संतुलन बिगड़ता है और वो नीचे गिर जाती है। तुम शातिर बुरी बिल्ली, तुमने हमें बहुत परेशान किया है। अब मेरे बच्चे बड़े हो गए हैं और उड़ सकते हैं। अब तुम हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अब हम हमारे नए घर जा रहे हैं। मैंने बहुत वक्त तक अपना संयम रखा है। मैंने अपने बच्चों की हिफाजत के लिए बहुत मेहनत की है। अब मैं चाहूंगी तुम हमेशा हमेशा के लिए भूखी रहो। अब मैं अपने बच्चों के साथ खुश और सुरक्षित हूँ। हे भगवान, आपने मेरे संयम का फल मुझे दिया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। गोलू और मोलू बहुत अच्छे दोस्त थे। गोलू बहुत ही सहमा हुआ और डरपोक लड़का था, पर मोलू साहसी था। एक दिन दोनों ने सोचा कि पास के गांव के मेले में चलते हैं। पर मोलू, हमें गांव तक पहुंचने के लिए जंगल से गुजरना होगा। तुम्हें डर नहीं लग रहा? गोलू ने पूछा। ओ गोलू, फिक्र मत करो, हमें कुछ नहीं होगा। जंगल के सारे प्राणी मेरे दोस्त हैं। अब चलो मेरे साथ। मोलू ने कहा। जल्द ही वो जंगल पहुंच गए। गोलू साथ आ तो गया, पर बहुत डरा हुआ था। जंगल की डरावनी आवाज ने उसे और डरा दिया। उसे डर ना लगे इसलिए मोलू गाता रहा। थोड़ी देर बाद उन्हें अपने पीछे गुर्राने की आवाज सुनाई दी। अब साहसी मोलू भी डर से कांपने लगा। वो क्या था? वो एक भालू है। ये बोलते हुए उसने आसपास देखा और एक पेड़ नजर आया। वो जल्दी से भागा और तुरंत ही पेड़ पर चढ़ गया। गोलू को समझ में नहीं आया कि क्या करे। अचानक उसे एक तरकीब सूझी। वो जमीन पर सांस रोककर लेट गया। भालू उसके पास आया, सूंघा और सोचा कि वो मर गया है। भालू वहां से चला गया। मोलू पेड़ से उतरकर गोलू के पास आया। मैंने उस भालू को तुम्हारे कान में कुछ कहते हुए देखा। क्या कहा उसने? उसने कहा कि मैं सतर्क रहूं और तुम जैसे मतलबी दोस्तों से दूर रहूं। मोलू ने शर्म के मारे अपना सर झुका लिया। फिर गोलू ने कहा, पर क्योंकि तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो, मैं तुम्हें इस बार माफ करता हूँ। लेकिन ऐसी गलती दोबारा मत दोहराना। दोनों दोस्त गांव